नमस्ते दोस्तों, आप देख रहे हैं जीतू यादव ब्लॉग्स। आज बात करेंगे, आज 20 दिन का बर्थ हो गया है और आज रात में थोड़ा सा छींक छींक का आवाज़ आ रहा है। आज हम इस पे बात करेंगे कि क्या मेडिसिन चलाएं कि 1-2 दिन में इसका प्रॉब्लम हम सॉल्व कर दें। नहीं तो इसमें लेट करेंगे तो दाना फीड खाना भी कम कर देगा और पानी भी कम कर देगा। मगर इसको ख्याल रखते हुए हम इस पे मेडिसिन आज सुबह में देंगे। कुछ ऐसा 2000 बर्ड्स है और कल्याण से कॉन्ट्रैक्टिंग फार्मिंग कर रहे हैं हम। पहला ही लॉट डाले हैं, अभी पहले आईवी से चला रहे थे। बरसात का मौसम है, जुलाई चल रहा है। तब तक आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। हम वो मेडिसिन आज डालेंगे। मेडिसिन है, ये देखिए लाए हैं, ये रहा, आस्थालीन नाम से है। बहुत ही सस्ता दवा और अच्छा दवा, बहुत ही सटीक काम करता है। CRD हो, छिक छिक का हो, फीड कम उठा रहा है बच्चा, और ये क्या बोलते हैं, गर्दन टेढ़ी हो, लंगड़ापन हो, उसमें भी काम हल्का फुल्का करता है। और ज़्यादातर सर्दियों के लिए बहुत ही बेहतर ये दवा काम करता है। और ये फेफड़ों को साफ़ करता है, फेफड़ा को जो नाली होता है उसको साफ़ करता है। और सांस लेने में दिक्कत हो, मुंह बाकर हाँफ रहा है बच्चा, उसके लिए। और जैसे देखिए, एक ये दिखा रहे हैं, ये जैसे एक बर्ड हो रहा है, देखिए इसका गर्दन टेढ़ी हो रहा है। इस तरह का प्रॉब्लम आए तो ये वाला ज़रूर चलाएं। बहुत ही सस्ता दवा है, 17 से 18 रुपए का आता है, मार्केट में मिल जाता है। 1000 बर्ड पे 100 ml इसका डोज है। हम तो यही यूज करते हैं हमेशा, जब भी प्रॉब्लम ऐसा दिखता है तो आप लोग भी करिए और बेहतर फार्मिंग करिए। और इस तरह के जानकारी जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक, शेयर, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।